Hello everyone and welcome to EduTap. In this video, we are going to learn about the various types of incomes in our IT Tax Act. The whatever incomes any resident in India earns, they have to pay an income tax on that. But this income that they are giving a tax on, this income is classified according to the source where from you are earning that particular income. So in this video, we will shortly and quickly learn what are the various types of the incomes that we can see in our IT returns. First of all, the income from salary. Income from salary is obviously the salary income that you are getting from whatever employment you are involved in. जो भी आप काम करते हैं आपका employer आपको एक salary देता है, उस salary के हिसाब से वो आपका TDS भी deduct करता है आपके salary में से, and this TDS is then deposited with the government as a tax on behalf of yourself. आपके behalf पे वो tax आपका deductor या आपका employee tax government को pay करता है, ठीक है? So whatever enhanced salary you are getting it after the TDS is already deducted from the amount. So, यहाँ पर आपको ये कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि जो भी इनकम टैक्स होता है ये डायरेक्ट टैक्स होता है. सो द इंसिडेंस एंड द बर्डन ऑफ द टैक्स इज लाइंग ऑन द सेम पर्सन. सो हियर द टैक्स इज एक्चुअली टेकन आउट फ्रॉम योर इनकम एंड देयरफॉर यू आर द पेयर ऑफ द टैक्स, राइट? नॉट द एम्प्लॉयर. एम्प्लॉयर ने अपना जो कॉर्पोरेट इनकम टैक्स देना है अपनी कंपनी के प्रॉफिट्स के ऊपर, वो उसको अलग से देना पड़ेगा, और जो टैक्स उसने आपके बिहाफ पे टीडीएस डिडक्ट किया था वो आपका टैक्स था जो उसने डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट किया है, ठीक है? सिमिलरली यू कैन ऑल्सो अर्न इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टीज. Many people, they invest in the real estate, they own a house or they own some land or they own some building and they rent this building out to some other people. और इस building को rent पे देने से जो आपको rental income मिलती है, ये आपकी income from house properties में calculate होती है, ठीक है? Rent के अलावा और भी दूसरी incomes हो सकती हैं जो आपके house को use करके वो income generate करी जा रही है. आपने house को lease पे दिया है, you are owning certain amount of land or land plot और उस land plot को आपने किराए पे चढ़ा दिया है. So any kind of income that you are getting from any real estate, that is your income from house property. So the taxes which are levied by any local authority in respect of that property, they are allowed to be deducted. क्योंकि जो आपकी properties होती हैं in real estate property के ऊपर, एक tax आपकी central government लेती है. लेकिन local government, local municipalities or the panchayats, they are also empowered to levy taxes on real estate. तो वहाँ की आपकी property taxes होते हैं और municipality के दूसरे taxes या charges होते हैं जो आप उस property के लिए pay करते हो. So all these taxes and charges paid to the local authorities, they can be deducted from the rental income and then the income tax income, जो आपकी taxable income है for the income tax purposes, from that these taxes, these provisions that you have already paid for, ये deduct कर दिया जाता है, ठीक है? The amount of any interest payable on borrowed capital is also allowed to be deducted. So if you have taken an house loan and you are using this house loan and you purchased a house and you are getting an income from the house, so whatever interest you are paying on that house loan is also deducted from the income, right? Next is profits or gains for a business. ये basically जब भी आप कोई business run करते हैं या कोई profession आप चला रहे हैं और उससे जो आपकी income आती है वो आपकी income होती है, income from profit or gains. So this is applicable for self-employed people like engineers, doctors, architects or lawyers, जो कि अपनी खुद की प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं एंड दे आर नॉट अंडर एम्प्लॉयमेंट ऑफ एनी अदर कंपनी और एनी अदर पर्सन. सो ये सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल्स को आपको जो इनकम आती है, जो आपका आता है, उसको हम बोलते हैं प्रॉफिट और गेन्स फ्रॉम बिजनेस, ठीक है? इसमें आपके एजेंट्स, डॉक्टर्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, लॉयर्स, इंजीनियर्स हु आर रनिंग देयर ओन प्रैक्टिस, ऑल ऑफ देम दे आर इन्वॉल्वड इन. इसी तरीके से कॉर्पोरेट्स, बैंक्स, फाइनेंशियल कंपनीज एंड ऑल अदर इंस्टीट्यूशंस एंड कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड अंडर द कंपनीज एक्ट, दे आर ऑल्सो अर्निंग प्रॉफिट्स, और उनकी जो इनकम आती है उस पर जो टैक्स लगता है, दैट इज ऑल्सो कंसिडर टू बी अ प्रॉफिट और गेन्स फ्रॉम बिजनेस, ठीक है? फिर आपकी इनकम आती है द फोर्थ काइंड, दैट इज द इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स. दैट इज द इनकम दैट यू आर गेटिंग इन इन टर्म्स ऑफ रिटर्न्स ऑन द इन्वेस्टमेंट. आपने कहीं कहीं इन्वेस्टमेंट किया, म्यूचुअल फंड्स यू परचेज, यू डिपॉजिटेड एन एफडी, यू अर्न इंटरेस्ट ऑन योर सेविंग्स डिपॉजिट्स और ऑन सम बॉन्ड्स. सो वट एवर इनकम यू आर गेटिंग फ्रॉम योर इन्वेस्टमेंट्स, दैट इज ऑल्सो ट्रीटेड एज इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स. सो कैपिटल एसेट्स सच एज म्यूचुअल फंड्स, शेयर्स, रियल एस्टेट, एग्रीकल्चरल लैंड, ये सभी एसेट का खरीद फरोख्त करते हो आप, और इन एसेट से जो इनकम आपको मिलती है वो आपकी इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स है. एंड व्हेन अ शेयर होल्डर रिसीव्स एनी मनी फ्रॉम द कंपनी ऑन इट्स लिक्विडेशन, इट इज टैक्सेबल अंडर द हेड. तो अगर कोई कंपनी लिक्विडेट कर गई और आप उस कंपनी के शेयर होल्डर थे, तो आपका पैसा रिकवर हो गया, आपके शेयर्स जो थे उसके हिसाब से यू आर गिवन सम मनी फ्रॉम द कंपनी, दैट मनी इज ऑल्सो टैक्सेबल. तो वो जो रिटर्न मिलता है वो भी आपका टैक्सेबल होता है अंडर द इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स. ओके, द फाइनल एनी अदर काइंड ऑफ इनकम दैट इज नॉट कवर्ड अंडर दी अबव कैटेगरीज इज कंसिडर्ड टू बी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, जिसमें आपकी एफडीज के कुछ इंटरेस्ट हो सकते हैं, आपकी वो इंटरेस्ट हो सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने कॉम्पिटिशन कोई जीता है, आपने कोई लॉटरी जीती है, आपको कोई अवार्ड मिला है, ये सारे अवार्ड में कोई मॉनेटरी कॉम्पनसेशन भी इन्वॉल्व था, तो ये सारी चीजें आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज आएगा. कैपिटल गेन्स में और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ यू ओपन एन एफडी, द इंटरेस्ट दैट यू आर गेटिंग ऑन दैट एफडी,
ठीक है, ये जो एफडी के ऊपर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, दिस इज सेड टू बी एन इनकम फ्रॉम अदर सोर्स, लेकिन वो जो एफडी को जब आप अगर प्री मेच्योरली ब्रेक कराते हो, तो जो उससे इनकम आती है, दैट इज योर इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। ठीक है, एंड दिस कैपिटल गेन इज ऑल्सो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म डिपेंडिंग अपॉन द टाइम पीरियड फॉर विच यू हैव टेकन द इन्वेस्टमेंट एंड द टैक्स रेट्स ऑब्वियसली आर एप्लीकेबल सेपरेटली ऑन लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स, राइट। सो ये आपकी जो टोटल इनकम कैलकुलेट होगी किसी भी रेजिडेंट की, इट विल बी कैलकुलेटेड एज अ टोटल ऑफ ऑल द अबव हेड्स, उसको हम बोलते हैं ग्रॉस टोटल इनकम। आपकी सैलरी इनकम, आपकी इनकम फ्रॉम प्रोफेशन और इनकम फ्रॉम बिजनेस, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन्स, ये सारी इनकम्स को टोटल आउट किया जाता है और फिर आपकी जो टोटल इनकम आती है उसे हम बोलते हैं ग्रॉस टोटल इनकम। ठीक है, फ्रॉम दिस ग्रॉस टोटल इनकम सर्टन एग्जेम्पशंस आर अलाउड, कुछ रिडक्शंस अलाउड होती है जिनकी बात हम नेक्स्ट लेक्चर्स में करेंगे, एंड दीज रिडक्शंस दीज एग्जेम्पशंस दे आर सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम योर ग्रॉस टोटल इनकम एंड देन योर नेट टैक्सेबल इनकम इज अराइव्ड एट। फिर जो आपकी नेट टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट होती है, इसमें टैक्स स्लैब्स के अकॉर्डिंग आपका टैक्स एप्लीकेबल होता है और आपको टैक्स जो है वो पे करना होता है। सो दीज एक्सेम्पशंस विच आर अवेलेबल फ्रॉम दी एज रिडक्शंस फ्रॉम दी ग्रॉस टोटल इनकम, दीज आर मेंशन इन द चैप्टर 6A ऑफ द इनकम टैक्स एक्ट, इनकी बात हम नेक्स्ट लेक्चर्स में करेंगे, और बाकी हमारे सेक्शन 80 के अंदर भी बहुत सारे डिडक्शन जो है वो आपकी इस मेंशन की गई हैं। तो ये तो वो सारे इनकम्स हो गए जिसके ऊपर आपका टैक्स बनता है और ये इनकम आपको अपने आईटीआर में दिखानी होती है, लेकिन देर आर सर्टन इनकम्स विच आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम इनकम टैक्स, कुछ ऐसी इनकम जिस पे इनकम टैक्स नहीं लगता। सबसे पहले एग्रीकल्चरल इनकम, दिस इज नॉट कैलकुलेटेड टू बी अ पार्ट ऑफ योर ग्रॉस टोटल इनकम। तो अगर आप खेती करके एग्रीकल्चर से कुछ इनकम जनरेट करते हो तो वो आपकी टैक्सेबल नहीं है। ठीक है, शेयर ऑफ अ पार्टनर इन द टोटल इनकम ऑफ द फर्म, सो जो आपकी पार्टनरशिप फर्म है, वॉट एवर इनकम द पार्टनरशिप फर्म इज अर्निंग, देयर इज अ फ्लैट 30% टैक्स रेट ऑन दैट। सो आपके फर्म की इनकम पे तो 30% टैक्स रेट लगेगा, लेकिन जो पार्टनर को उस प्रॉफिट में से टैक्स पे करने के बाद जो प्रॉफिट घर लेकर जाएगा पार्टनर अपने पास, द प्रॉफिट विच इज एलोकेटेड टू द पार्टनर, दैट इज नाउ नॉट टैक्सेबल, उसपे को दोबारा टैक्स नहीं देना पड़ेगा क्योंकि पार्टनरशिप फर्म ने ऑलरेडी टैक्स दे दिया है। ठीक है, इसीलिए जैसे आपको सैलरी मिलती है तो आप किसी कंपनी में काम करते हैं, आप जिस बैंक में काम करते हैं उस बैंक की जो प्रॉफिट आता है, जो इनकम आती है, उस पर बैंक कॉर्पोरेट टैक्स देता है और उसके बाद जो बचा हुआ अमाउंट है उसमें से आपको सैलरीज देता है। ठीक है, ऑब्वियसली आपकी जो सैलरीज डिडक्ट होंगी उसके बाद जो बैंक को प्रॉफिट बचता है उसी में बैंक को टैक्स देना पड़ता है। सो दैट इज वाई योर सैलरी एंड द बैंक टैक्स दे आर डिफरेंट, आपकी सैलरी प्रॉफिट्स में से आ रही है और आप उसमें अलग से टैक्स दे रहे हो इनकम टैक्स। द बैंक हैज डिडक्टेड योर सैलरी एज एन एक्सपेंस एंड देन हैज पेड टैक्स ऑन इट्स प्रॉफिट, तो बैंक ने आपकी सैलरी पे टैक्स नहीं दिया है, इसीलिए बैंक अपने प्रॉफिट्स पे जो टैक्स देता है उसमें आपकी सैलरी इंक्लूडेड नहीं है, देर इज नो डबल टैक्सेशन। लेकिन पार्टनरशिप फॉर्म में मैं अगर और मेरे दोस्त पार्टनर हैं और पार्टनरशिप फर्म का जितना प्रॉफिट आया है उसमें फ्लैट 30% पहले टैक्स ले लिया गया और फिर बचे हुए प्रॉफिट में से हमें अपना शेयर मिलता है, हमें अपने अमाउंट मिलते हैं, तो इसलिए हमारे अमाउंट पे दोबारा से टैक्स नहीं लगेगा। ठीक है, वैल्यू ऑफ एनी ट्रेवल कंसेशन असिस्टेंस रिसीव्ड बाय एन इंडिविजुअल, किसी इंडिविजुअल को कंसेशन मिलते हैं, असिस्टेंस मिलती है या ग्रेच्युटी मिलती है, इस पर भी टैक्स नहीं लगता है। वॉलंटरी रिटायरमेंट पे या सर्विस को अगर हम टर्मिनेट कर रहे हैं इनवॉलंटरली और वॉलंटरली, तो उसको जो कॉम्पनसेशन देते हैं उस पर भी टैक्स नहीं लगता है। अप्रूव्ड सुपर एनुएशन कोई फंड है, उस फंड से अगर आपको पेमेंट आती है तो उस पर भी टैक्स नहीं लगता है। एंड स्कॉलरशिप्स अगर आपको मिलती है फ्रॉम द गवर्नमेंट फॉर योर एजुकेशन और अदर पर्पसेस, दो स्कॉलरशिप्स आर ऑल्सो नॉट ट्रीटेड एज इनकम, उस पर भी टैक्स नहीं लगता है। ठीक है, सो ये तो एक बहुत ही ब्रीफ सा डिस्कशन था रिलेटेड टू डिफरेंट काइंड ऑफ इनकम्स दैट वी हैव सीन इन द इनकम टैक्स एक्ट। बट इफ यू वॉन्ट टू नो अबाउट दीज टॉपिक्स इन मच बेटर डिटेल, यू विल हैव टू बी अ पार्ट ऑफ आर क्रैश कोर्स और द मास्टर कोर्स। दीज आर द टू एक्साइटिंग चॉइसेस दैट आर अवेलेबल फॉर यू फॉर द अपकमिंग जीआईबी एग्जामिनेशन। क्या आप एक ऐसा कोर्स चाहते हैं जिसमें आपको लाइव क्लासेस मिले, हर सब्जेक्ट की 15 लाइव क्लासेस, एंड दीज 15 लाइव क्लासेस वी विल कवर द एंटायर चैप्टर, देन वी विल प्रोवाइड यू विद कंसेप्ट नोट्स फॉर एवरी चैप्टर, क्विजेस फॉर एवरी चैप्टर, टेस्ट फॉर एवरी चैप्टर, एज वेल एज 10 फुल लेंथ मॉक टेस्ट पर सब्जेक्ट, यानी कि टोटल 40 फुल लेंथ मॉक टेस्ट, 4000 क्वेश्चंस के टोटल आपको मिलने वाले हैं इस लाइव क्लास कोर्स में। इसी के साथ अगर आप एक ऐसा कोर्स चाहते हैं जहां पर आपको ये सब चीजें तो मिले ही मिले, साथ में आपको रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिल जाए हर चैप्टर की, तो वो भी आपको हमारे इस मास्टर कोर्स के अंदर मिल सकता है। एंड करंटली बोथ दीज कोर्सेज आर अवेलेबल एट अ वेरी ल्यूक्रेटिव डिस्काउंट ऑफ अराउंड 80%। आप जो भी आपका अगर कोर्स लेने का मन बनाते हैं उससे पहले एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के चेकआउट कर लीजिए लिंक को, गो टू द लिंक, चेकआउट द कोर्स, चेकआउट द डेमो मटीरियल, हमने फ्री मटीरियल भी वहां पर दिया हुआ है जिसको आप पढ़ करके देख सकते हैं कि आगे आने वाला जो कोर्स का मटीरियल है वो कैसा होने वाला है। सो यू प्लीज गो अहेड एंड चेक दैट आउट एंड देन डिसाइड वेदर यू वांट टू बाय आवर कोर्स और नॉट। एंड इफ यू डिसाइड टू बाय, यूज द कूपन कोड विच इज अवेलेबल ऑन द वेबसाइट, दैट कूपन कोड कैन बी यूज्ड टू अवेल एंड डिस्काउंट ऑफ 80% ऑन द कोर्स प्राइसेस, राइट। तो बिल्कुल, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करने के बाद, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग जाएंगे इस कोर्स को जरूर चेकआउट करेंगे और फिर डिसाइड करेंगे कि वेदर यू वांट टू गो फॉर दिस कोर्स और नॉट, राइट। So this is all that I had to share with you and I wish you all a very good day. आप सभी लोग पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। जय हिंद एंड जय भारत।